है इस वक्त की बड़ी खबर। लॉकडाउन से बाहर निकलने की रणनीति पर आज बड़ी बैठक की जाएगी। कोरोना पर बनी विशेष कमेटी की आज तैयार की जाएगी, चर्चा की जाएगी। स्वास्थ्य, रेलवे समेत 10 विभागों के अधिकारी इसमें हिस्सा लेंगे। कई मंत्रालयों के साथ फिक्की और सीआईए के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल होंगे। लॉकडाउन हटाने की चरणबद्ध योजना पर चर्चा इसमें की जा सकती है। आपको बता, अब सवाल यह है कि जिन जगहों पर कोरोना संक्रमण के ज्यादा मामले सामने आए हैं, क्या वहां पर